हरि ओम। उस पूरंडकार के माध्यम से हमारा अमाशय ये कहता है कि अब मैं पूरा भर गया, अब मैं तेरी कोई मदद नहीं कर सकता, मैंने तेरे को पहले ही बता दिया था और मत खाओ, अब तू जाने तेरा काम जाने। अमाशय सरेंडर कर देता है अपने आप को। फिर उस भोजन को हाजम करने के लिए तेजाब निकलेंगे और भी ज़्यादा निकलेंगे, क्योंकि भोजन ज़्यादा खाया गया है। तो उस भोजन को हाजम करने के लिए जो तेजाब निकलेंगे उनको अमाशय में जाने की जगह नहीं मिलेगी, क्योंकि वो पूरा भर लिया भोजन से, वो ऊपर पड़ा रहता है फूड पाइप में। फिर व्यक्ति कहता है मेरे यहाँ जलन होती है, मेरे तेजाब बनता है। भाई तेजाब तो उसके भी बनता है जिसके जलन नहीं होती, लेकिन उसका तेजाब वहाँ पड़ा है जहाँ उसको रखने का प्रबंध है। आपका तेजाब गलत जगह पे पड़ा है। ये एक कहानी है और कहानी अभी अधूरी है। अब अमाशय के अंदर भोजन ठसाठस भर लिया। भोजन रूपी एक डिब्बे के अंदर, अमाशय रूपी डिब्बे के अंदर भोजन पैक हो गया। अगर लंच बॉक्स के अंदर भोजन पैक करके भेज दिया जाए और किसी कारणवश वहाँ ना खाया जाए, शाम को वापस आ जाए, तो हम उस भोजन को दोबारा खा सकते हैं क्या? नहीं। मतलब क्या? पैक करने के बाद भोजन सड़ जाता है। अमाशय रूपी डिब्बे में भोजन पैक हो गया, उसको तेजाब नहीं मिल रहे गलने के लिए, उसको जगह नहीं मिल रही हिलने के लिए, तो वो भोजन सड़ता है। भोजन सड़ेगा तो क्या बनेगा? गैस। कुछ गैस नीचे से निकलती है, हम उसका भी अनुभव करते हैं, और कुछ गैस ऊपर से पास होती है। जो गैस ऊपर से निकलेगी, रास्ते में तेजाब पड़ा हुआ है, वो गैस और तेजाब मिलके हमारे मुंह में आते हैं, उसको हम कहते हैं खट्टे डकार। खाए गुलाब जामुन, आने चाहिए मीठे डकार, आ रहे हैं खट्टे डकार। क्यों? ऐ मानव, तू सोच सोच और फिर सोच, तेरे रोग का कारण क्या है? तेरे रोग का कारण है तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद ना करना। और व्यक्ति इलाज चाहता है, क्या? मेरे को कोई चूरन दे दो, कोई हाजमे की गोली दे दो, कोई लक्कड़ तोड़, कोई पत्थर तोड़ चूरन दे दो। यहाँ पर कोई चूरन नहीं बेचा जाता, कोई दुकानदारी नहीं की जाती। वर्ल्ड के अंदर 80% लोग गैस और तेजाब से पीड़ित हैं। कहीं भी इन डकारों के बारे में नहीं बताया जाता। तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद करने से कभी भी गैस और तेजाब नहीं बनेगा। तृप्ति डकार के ऊपर भोजन बंद कीजिए। मैंने 3 किस्म की डकारों का वर्णन किया। एक चौथे किस्म की डकार भी होती है। जब हम भोजन कर लेते हैं, उससे लगभग 6-7 घंटे के बाद अमाशय से भोजन को नीचे निकलना ही होता है। वो भोजन हाजम हो या ना हो, बाकी का हाजमे का काम छोटी आंत में होता है। तो वहाँ से जब भोजन निकल जाता है तो अमाशय सिकुड़ जाता है। जैसे ही अमाशय सिकुड़ता है, फिर एक डकार आती है। वो डकार कब आएगी? भोजन लेने के लगभग 6-7 घंटे के बाद। उसको हम कहते हैं भूख डकार। भूख डकार का मतलब ये नहीं है कि अब भूख लग गई और खा लो। उसमें अमाशय हमें ये कहता है कि आपने मेरे को जो काम दिया था वो अभी अभी पूरा हुआ है, अभी मेरे को 1-2 घंटे का आराम दीजिए, फिर आप भोजन करना। इस पूरे प्रोसेस में 8 घंटे लग जाते हैं। इसीलिए हिंदुस्तान की सभी भाषाओं में कहा जाता है, जो दिन में 1 दफ़ा खाएगा वो योगी, और जो 2 दफ़ा खाएगा वो भोगी, और जो 3 दफ़ा खाएगा वो रोगी। किसी भी तंदुरुस्त व्यक्ति को दिन में 2 दफ़ा से ज़्यादा भूख नहीं लग सकती। इंसान जब इस पृथ्वी पे आया
तो उसने भगवान से प्रार्थना की कि मेरे को इस पृथ्वी पे भेज रहे हो, 2 वक्त की रोटी दे देना। यहाँ पर आके 3-3, 4-4 दफ़ा अनाज खाने लग गया, नजायज़ कब्जा कर लिया। जब हम किसी की ज़मीन जायदाद पर नजायज़ कब्जा कर लेते हैं, फिर सरकार का बुलडोजर आता है, तकलीफ़ होती है। नजायज़ दिन में 3-3, 4-4 दफ़ा अनाज खाने की वजह से गैस बनती है, तेजाब बनती है, रोग लगते हैं। अपने भोजन को नियंत्रित कीजिए। मैंने 4 किस्म की डकारों का वर्णन किया। जब मैं ऐसे बोलता हूँ, अधिकतर लोग कहते हैं मेरे को तो तृप्ति डकार ही नहीं आती। क्यों नहीं आती? देखिए, जैसे हम अंडरवियर पहनते हैं, अंडरगारमेंट्स, उसके अंदर इलास्टिक होती है। अगर हम उसको खींच के टांग दें 1 महीने के लिए तो उसकी इलास्टिसिटी, लचक खत्म हो जाती है। ठीक ऐसे ही जब हम दिन में 3-3, 4-4 दफ़ा अनाज खाते रहते हैं, लंचिंग एंड मंचिंग ऑल द टाइम, तो क्या होता है, हमारा आमाशय हर टाइम फैला ही रहता है, सिकुड़ता ही नहीं। जब वो सिकुड़ेगा ही नहीं तो उसकी लचक खत्म हो जाती है, फैले फैले उसकी लचक खत्म हो जाती है। जब आप नियम से भोजन करेंगे, आदर्श भोजन करने की दिनचर्या जो आपको बताई जाएगी, जब आप नियम से भोजन करेंगे तो वो लचक दोबारा से वापस आ जाएगी। हमारा शरीर सेल्फ रिपेयरिंग, सेल्फ मैन्युफैक्चरिंग, सेल्फ रिप्रोड्यूसिंग, फुली एयर कंडीशनड ऑटोमेटिक मशीन है। इसके अंदर अंगों को आराम देने से अपने आप दोबारा से काम करने लग जाते हैं। आप कुछ दिनों के अंदर अंदर ही, अगर आप नियमों का पालन करेंगे, नियम से भोजन करेंगे, पेट की पट्टी लगाएंगे, आप देखेंगे कि आपको दोबारा से तृप्ति डकार आनी शुरू हो जाएगी। 4 किस्म की डकारों का वर्णन हुआ। 2 किस्म की डकारें हर तंदुरुस्त व्यक्ति को आनी चाहिए। कौन कौन सी? एक तृप्ति डकार, एक भूख डकार, और 2 किस्म की डकारें किसी को भी नहीं आनी चाहिए। वो कौन कौन सी? एक पूरन डकार और एक खट्टे डकार। कुछ व्यक्ति कहते हैं मेरे को भूख डकार नहीं आती। जब हम लंचिंग एंड मंचिंग ऑल द टाइम करते हैं, एक डब्बा फ्रिज में रखा है मिठाई का, एक डाइनिंग टेबल पे रखा है, एक इस हाथ से खाते हैं, एक इस हाथ से खाते हैं, दोनों हाथों से बार बार खाते रहते हैं, तो आमाशय को आराम मिलता ही नहीं। जब हम अपने आमाशय को लगातार 6 घंटे का ब्रेक नहीं देंगे तो वो खाली ही नहीं होगा, भूख डकार कहाँ से आएगी? आप इन नियमों का पालन करें, फिर देखें जिंदगी में कभी भी गैस तेजाब नहीं बनेगा। 4 किस्म की गलतियां होती हैं भोजन के विषय में। पहली गलती बिना भूख के खाना, दूसरी गलती मात्रा में ज़्यादा खाना, तीसरी गलती चिंता में, गुस्से में, जल्दी में, मन अशांत हो तो भी खाना। ये बात लोगों को ज़्यादा समझ में नहीं लगती। लोग कहते हैं मेरे को तो यहाँ पर नुक्स है। टेंशन डिप्रेशन के रोगी, मानसिक रोगी जब हमारे पास आते हैं, हम कहते हैं भाई परहेज करो। वो कहते हैं मेरे को यहाँ का रोग है, टेंशन का रोग तो यहाँ है, इसका कुछ कर दो। नीचे पेट को क्यों छेड़ते हो? मैं जो खाता हूँ उसको तो खाने दो। नहीं, ये शरीर ट्रिपल यूनिटी है, बॉडी माइंड एंड सोल। शरीर, मन और आत्मा तीनों का ध्यान रखना पड़ेगा, तभी शरीर सही चल सकता है। तो मन जब अशांत हो जाता है तो उसका प्रभाव हमारे हाजमे पर आता है, हमारी भूख पर आता है। हमारे मन का और हमारे हाजमे का, दोनों का आपस में बहुत गहरा रिश्ता है। इसको हम एक दृष्टांत के माध्यम से स्पष्ट करने का प्रयास करते हैं। मान लीजिए हम सुबह से घर से बाहर हैं, शाम को आए हैं, कहीं कुछ नहीं खाया, मन में ये विचार लेकर आ रहे हैं कि थक गए हैं और भूखे भी हैं, घर जाके भोजन करेंगे।
जैसे ही हम भोजन करने लगते हैं तुरंत कोई फ़ोन आता है, कोई दुर्घटना का फ़ोन आता है। जहाँ हमारा जेब में हाथ लगता है मालूम पड़ता है कि रास्ते में जेब कट गई। ऐसा मालूम पड़ते ही हमारी भूख भी गई और नींद भी गई। हम तो थके हुए थे, नींद आनी चाहिए। हम तो भूखे थे, सुबह से भूख लगनी चाहिए। कहाँ गई भूख? मतलब क्या है, मन अशांत होते ही हमारी भूख मर जाती है। इसलिए चिंता में, गुस्से में, जल्दी में नहीं खाना। हमारी भारतीय संस्कृति में ये बात ठसाठस भरी हुई है। अगर किसी के घर में मृतक देह पड़ी हो, जब तक उसका दाह संस्कार ना हो जाए तब तक चूल्हा नहीं जलता, भोजन नहीं पकता। क्यों? क्योंकि परिवार वालों को काफ़ी तनाव है। इस अवस्था में भोजन हाजम हो ही नहीं सकता। इसलिए चिंता में, गुस्से में, जल्दी में हम अपना सामान्य भोजन नहीं लेंगे। अगर ऐसी अवस्था में कुछ लेना ही पड़े तो हम नारियल पानी, फलों के रस, जहाँ हल्का कोई फल फ्रूट ले सकते हैं। रामायण में संत तुलसीदास जी महाराज कहते हैं, बड़े भाग मानस तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथन ही गावा। अर्थात हम बड़े सौभाग्यशाली हैं जो हमें मानव देह मिली। ऐसी मानव देह जो देवताओं को भी दुर्लभ है और इस बात को सभी ग्रंथों में कहा गया है। ऐसी मानव देह जिसके लिए देवता भी तरसते हैं, को पाने के बाद भी अगर हम टेंशन में हैं, डिप्रेशन में हैं, तरह तरह के रोगों से ग्रस्त हैं, तो क्यों? ऐ मानव, तू सोच सोच और फिर सोच, तेरे रोग का कारण क्या है। यहाँ पर प्राकृतिक जीवन पद्धति के अंतर्गत किसी रोग का इलाज नहीं किया जाता। रोग के कारण को दूर कर दिया जाता है। रोग के कारण को दूर करने से रोग का इलाज नहीं करना पड़ता, रोग स्वयं दूर हो जाता है। कैसे? जैसे हमारी घर गृहस्थी में, व्यापार में नुकसान हो रहा हो, तो सीधा सरल क्या तरीका है कि हमें सुझाव मिलता है कि कर्ज ले लो। कर्ज लेते ही आराम सा दिखाई पड़ता है क्योंकि वो रास्ता आसान है। कुछ समय के बाद मालूम पड़ता है कि नुकसान और बढ़ गया कर्ज के ब्याज की वजह से। ठीक ऐसे ही रोग आने पर दवाई ले लो। दवाई लेते ही आराम दिखाई पड़ता है, लेकिन जब हम वर्षों तक हाई ब्लड प्रेशर की गोली, शुगर की गोली, जोड़ों के दर्दों की गोली, तरह तरह की दवाइयाँ खाते रहते हैं तो हमें मालूम पड़ता है किडनी फेल हो गई, हृदय रोग हो गया, हार्ट अटैक हो गया। किसी को भी हार्ट अटैक सीधा नहीं होता। आप किसी भी बड़े हॉस्पिटल में जाएं, जिनकी किडनी फेल हुई है, डायलिसिस हो रहा है, जिनको पैरालिसिस हुआ है, स्ट्रोक हुआ है, जिनको हार्ट अटैक हुआ है, बाईपास सर्जरी हुई है, उनकी केस हिस्ट्री लें। उनमें से 90% लोगों को या तो पिछले 10-15 साल से हाई ब्लड प्रेशर मिलेगा, जहाँ शुगर मिलेगा, जहाँ कोई ना कोई ऐसा रोग मिलेगा जिसकी वजह से वर्षों से दवाई का प्रयोग हो रहा है। कहा जाता है हाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल, शुगर नॉर्मल, ये जो हार्ट अटैक आ गया ये नया रोग आ गया। हम कहते हैं कि ये नया रोग नहीं आया, वर्षों से पहले वाले रोग को दवाई खा खा के अंदर रखा, उसी की वजह से अब आपत्ति आ गई। तो जैसे कर्ज लेने से नुकसान बढ़ता है, ठीक ऐसे ही अगर हम परहेज ना करें, अगर हम अपनी जीवन शैली में कोई परिवर्तन ना करें, केवल इलाज के सहारे ही चलें, परहेज की तरफ कोई ध्यान ना दें, जीवन शैली के अंदर परिवर्तन करने की तरफ कोई ध्यान ना दें, तो हमारा रोग भी दिन प्रतिदिन बढ़ता है। जब घर गृहस्थी में, व्यापार में नुकसान होता है, कोई बड़े बुजुर्ग मिलते हैं,
कहते हैं कि भाई अपनी आदतों को बदलो, बद परहेजी बंद करो, मेहनत करो। इस तरह के सुझाव देने वाले व्यक्ति हमें दुश्मन की तरह दिखाई पड़ते हैं। बात मानने पर लाभ होता है। ठीक ऐसे ही रोग आने पर कोई प्राकृतिक चिकित्सक मिलते हैं, कहते हैं परहेज करो, बद परहेजी बंद करो, अपनी आदतों को बदलो। इस तरह के व्यक्ति, इस तरह के सुझाव हमें अच्छे नहीं लगते। क्यों? क्योंकि हम अपनी आदतों को बदलने के लिए तैयार नहीं हैं। हम कहते हैं हम जो खाना चाहते हैं वो खाते रहें, जैसे रहना चाहते हैं वैसे रहें, उसके अंदर कोई परिवर्तन ना हो। बस हमें कोई ऐसा रास्ता बता दो जिससे हम अपने जीवन को चला सकें। यहाँ इस प्राकृतिक जीवन शैली में इस तरह का कोई तरीका नहीं है। यहाँ पर प्राकृतिक जीवन शैली करने में सरल है, सीखने में आसान है, सात्विक विद्या है, औषधि विहीन है। इसके अंदर किसी किस्म की औषधि का प्रयोग नहीं किया जाता। पहले रोग के कारण को जानिए। आपके व्यापार में नुकसान हो रहा है, घर गृहस्थी में नुकसान हो रहा है, कर्ज लेने की बजाय पहले नुकसान के कारण को जानिए। हमारे शरीर के अंदर कई तरह के काम चल रहे हैं। अगर कोई मेडिकल वाले आ जाएं, हम कह देंगे रेस्पिरेटरी सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम, नर्वाइन सिस्टम। मेरे गुरुदेव जी कहा करते थे कि मेरे गुरुदेव जी ब्रह्मलीन आचार्य शेषाद्री स्वामीनाथन जी, जो आजीवन ब्रह्मचारी रहे, जिन्होंने अपना पूरा जीवन इस काम के लिए लगा दिया, कोई भी रोगी ना हो, और ये ज्ञान घर घर तक पहुँचे और निःशुल्क पहुँचे और सरल भाषा में पहुँचे। वो कहा करते थे कि ये सिस्टम वो सिस्टम बोल के प्रभाव डालने का कोई लाभ नहीं। आप हर व्यक्ति को सरल भाषा में समझाओ। सरल भाषा में, मोटे रूप में हमारे शरीर के अंदर दो तरह के काम चल रहे हैं। नंबर एक, हम जो खाते हैं उससे हमारे शरीर को जो हड्डी मांस खून वगैरह चाहिए वो बन जाता है, मिल जाता है। दूसरा, उससे गंदगी बनती है जो शरीर ने बाहर निकालनी होती है। गंदगी को बाहर निकालने के 4 रास्ते हैं, पेशाब का, पाखाने का, पसीने का और श्वास का। जब कुछ गलतियों की वजह से शरीर 4 रास्तों के द्वारा गंदगी को बाहर निकालने में असमर्थ हो जाता है, गंदगी शरीर के अंदर रहना शुरू कर देती है, उस गंदगी का नाम ही रोग है। पूर्ण स्वास्थ्य की प्राप्ति के लिए हमारी पुस्तकों का अध्ययन करें। प्राकृतिक जीवन शैली का चमत्कार अभी शुरू करें और देखें। सुबह सफेद पेठे का रस, 2 घंटे बाद भूख लगे तो कच्चा सलाद, दोपहर के भोजन में रोटी व हरी सब्जी, शाम को हरा नारियल पानी व डाब, रात्रि के भोजन में मौसम के फल निषेध, केला, चीकू, आम, अंगूर। रोजाना करें प्राणायाम, व्यायाम, योगासन, नाम जप, ध्यान, वायु स्नान, सूर्य स्नान, मेरुदंड स्नान। पेट पर गीली ठंडी पट्टी दिन में 2 बार। गुरुदेव ब्रह्मलीन आचार्य शेषाद्री स्वामीनाथन जी के अग्रणीय शिष्य श्री मोहन गुप्ता जी के सानिध्य में प्राकृतिक जीवन शैली द्वारा असाध्य रोगों से मुक्त होने के लिए निशुल्क परामर्श एवं शिविरों में भाग लेने तथा आयोजन करवाने हेतु प्राकृतिक जीवन शैली नेचुरल लाइफस्टाइल की पुस्तकें, सीडी, डीवीडी व अन्य सामग्री मंगवाने हेतु संपर्क करें। हमारा पता है नेचुरल लाइफस्टाइल, H32/22, सेक्टर 3, रोहिणी, दिल्ली 110085। हमारे फोन नंबर्स हैं 011-275-10771 और 099-537-22272। हमारा बैंक अकाउंट है पंजाब नेशनल बैंक 4081002101013034।